देखिए बच्चों, कहीं से ढोल बजने की आवाज आ रही है और देखते हैं इस घास में ढोल कहाँ। ओ माय गॉड, ये देखिए, ये साले भोंदू मामा ढोल बजा रहे हैं। देखिए कैसे ढोल बजा रहे हैं। ये देखिए, यानी कि यहाँ पर और भी कुछ मिल सकता है। इन भोंदू मामा को छोड़ दीजिए, अब हम इन भोंदू मामा के सारे खिलौने चुराएंगे यहाँ से। इन्होंने अपने खिलौने छुपा के रखे हुए हैं। देखते हैं। ओ ये देखिए बच्चों, क्या है ये देखिए, वाह, भोंदू मामा का ट्रैक्टर। ये देखिए कहाँ पर इन्होंने खड़ा किया हुआ है, किसी को नहीं दिख रहा यहाँ पे ट्रैक्टर। और अब इस ट्रैक्टर को ले जाके हम खड़ा करेंगे एक तरफ। ये देखिए, चलो ट्रैक्टर को लेके चलते हैं, ट्रैक्टर को स्टार्ट किया जाए। चलो, ट्रैक्टर अब चलने लगा ट्रैक्टर हमारा, और ये चल रहा है। और ये देखिए, ओ माय गॉड, ये ट्रैक्टर यहाँ पर फंस गया है बच्चों। ट्रैक्टर फंस गया है, ट्रैक्टर घास में फंस गया है। इस खेत में जो भोंदू मामा ने खिलौने छुपाए थे वहाँ पर ट्रैक्टर फंस गया है। और ट्रैक्टर धीरे धीरे अपना कोशिश कर रहा है चलने की, और बहुत जोर लगा रहा है। देखिए किस तरीके से। अब हम इसको ट्रैक्टर को एक तरफ खड़ा कर देते हैं और कोशिश करते हैं, देखते हैं और क्या मिलता है। ओह ये देखिए गाड़ी। ओह माय गॉड, भोंदू मामा के पास इतने खिलौने कहाँ से आए। देखिए, ये देखिए, भोंदू मामा की गाड़ी भी हम लेके जा रहे हैं, और भोंदू मामा की गाड़ी लेके जा रहे हैं, और भोंदू मामा की गाड़ी को भी हम एक तरफ खड़ा कर देते हैं। देखिए मैं बैठे भोंदू मामा, और भोंदू मामा हमको बोल रहे हैं नहीं मेरे खिलौने मत चुराओ। ओह माय गॉड, भोंदू मामा का कुत्ता देखिए ये कैसे भौंक रहा है हमको। चलो इसको छोड़ देते हैं, कभी ये काट ले तो हम इस कुत्ते को पीछे छोड़ देते हैं, कभी ये हमें काट ले, और हम तैयार। देखते हैं, ओह माय गॉड, ये देखिए एक और जेसीबी मिल गई, एक और जेसीबी हमको मिली, और ये इसे भी हम लेके जाएंगे अपने साथ। हम सारे खिलौने चुरा लेंगे इनके, क्योंकि भोंदू मामा ने बहुत सारे खिलौने अपने। देखिए कैसे जेसीबी जा रही है, और भोंदू मामा के सारे खिलौने हमको यहाँ से लेकर जाने हैं। और ये देखिए जेसीबी तो गई, और ढूंढते हैं बच्चों और क्या मिलता है। ये देखिए कितना अच्छा पेड़ है, वाह। ये देखिए आप, तोता, वाह तोता। ये देखिए तोता भी हम इनका लेकर जाएंगे। ये मिट्टू है भोंदू मामा का, और तोता उड़ रहा है। और तोता ये टम्पू। ये देखिए ऑटो, भोंदू मामा का ऑटो भी इन्होंने। इनके पास तो वाकई बहुत सारे खिलौने हैं यार। ये देखिए टम्पू को भी हमने साइड में लगा दिया, और हम आगे तलाश करते हैं कि क्या मिलता है भोंदू मामा के आगे। ओ ये देखिए, भोंदू मामा ने एक चिड़िया पाली हुई है, चिड़िया का बच्चा भी है साथ में, चिड़िया का बच्चा। और चिड़िया जा रही है, हमें देख के जाने की कोशिश कर रही है, लेकिन चिड़िया को हम छोड़ेंगे नहीं। चिड़िया कहाँ जाती है तू, और ट्राई करते हैं, देखते हैं और क्या मिलता है। वाह, ट्रेन, भोंदू मामा की ट्रेन को लेके आओ। ये देखिए भोंदू मामा की ट्रेन चली यहाँ से। ये देखिए धीरे धीरे जा रही है। भोंदू मामा की ट्रेन पलट गई है, क्योंकि यहाँ पर ट्रेन की पटरी नहीं है, और भोंदू मामा की ट्रेन ऐसे हम और चेक करते हैं और क्या ओह ये देखिए बच्चों क्या खड़ा है, ये देखिए, ओह माय गॉड, एक ट्रक, उसमें डायनासोर और गाय। वाह, ये देखिए भोंदू मामा ने कहाँ पर खिलौने छुपाए हैं। ये देखिए, आप देखिए, अब हम ट्रक को लेके जाएंगे, और ये देखिए ट्रक को हम लेकर जा रहे हैं। और अब हमारे पास में जो ट्रक के पास गाय खड़ी हुई थी उसको भी हम लेंगे, और इसका दूध पियेंगे अब हम, क्योंकि भोंदू मामा के पास हमें एक भी खिलौना नहीं छोड़ना है। गाय भी जाली, और अब देखते हैं क्या रहता। ओह एक और ट्रक। भोंदू मामा के पास इतने खिलौने कहाँ से आए। ये देखिए भोंदू मामा, चलो हम इनकी शिकायत करेंगे डोरेमोन से, क्योंकि डोरेमोन हमें गैजेट देगा, और गैजेट के जरिए हम इनसे शिकायत करेंगे। अब और खिलौने चेक करते हैं। ओह ये देखिए, एक मोटरसाइकिल भी है भोंदू मामा के पास, ये देखिए, और एक ट्रेन और खड़ी है। भोंदू मामा इतने सारे खिलौने कहाँ छुपा कर जा रहे थे आप, हमें बिना बताए। और ढूंढते हैं। ये देखिए, ओह यहाँ पे कुछ दिख रहा है बच्चों, देखो यहाँ पर कुछ दिख रहा है। ये देखिए ये क्या है, वाह, ओह देखो एक बत्तख, और इसके अंडे भी हैं, देखिए, ये देखिए आप, ये बत्तख। चलो, ओह माय गॉड, एक हाथी, ये देखिए, हाँ घास हटाते हैं, एक हाथी भी है यहाँ पर, ये देखिए हाथी, वाह हाथी को भी लेके जाओ। अब हम आपको सारे खिलौने भोंदू मामा के दिखाएंगे, कि भोंदू मामा को दिखा देते हैं। पहले भोंदू मामा रो रहे हैं।
ओ ये देखिए, ये रहे भोंदू मामा। और देखिए इन्होंने अपने भैया को बुला लिया है कि इनके खिलौने सारे चुरा रहे हैं। ये देखिए भोंदू मामा, आप थोड़ा सैड लग रहे हैं, लेकिन भोंदू मामा आपने हमें बिना बताए इतने सारे खिलौने कैसे चुराए, कैसे लेके गए आप हमारे खिलौने? खैर, हम भोंदू मामा आपके खिलौने नहीं लेके जाएंगे, बाकी हम दिखाएंगे जरूर बच्चों को कि आपके पास कितने सारे खिलौने थे। चलो बच्चों, दिखाता हूँ मैं आपको। देखिए कितने सारे खिलौने भोंदू मामा ने इकट्ठे किए हुए थे। देखिए बच्चों, कितने सारे खिलौने भोंदू मामा के पास थे। वाओ, इतने सारे। देखिए ये ट्रेन, गाड़ी, जेसीबी, वाओ इतना बड़ा ट्रैक्टर। ये देखिए ये ट्रक, एक और ट्रक, वाओ छोटा हाथी, वाओ वेरी नाइस।